मित्रों नमस्कार। आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आप सभी को नए वर्ष 2025 की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका परिवार सुखी रहे, खुशी के साथ रहे, आप सब हेल्दी रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखो, आज जो पहला दिन है नए साल का, नए वर्ष का, बड़ा ठंडा दिन है। और ऐसे ठंड के मौसम में खांसी, कुछ लोगों को पुरानी खांसी है, तो खांसी के लिए जो आसान सा नुस्खा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आपको 1 गिलास दूध लेना है। 1 गिलास दूध में आपको 5 या 6 लगभग छुहारे डालने हैं। अब उस दूध को, जिसमें आपने छुहारे डाले 1 गिलास दूध, और दूध के विषय में मैं बार बार बोलता हूँ कि अगर गाय का मिल जाए, देसी गाय का, तो बड़ी अच्छी बात है। और अगर नहीं मिलता तो कोई बात नहीं, जैसा भी आपके पास है वही दूध ले लो। उस दूध को धीमी आंच पर इस तरह से गर्म करना है, या इतना गर्म करना है ताकि वो आधा गिलास रह जाए। और ये काम आपको सोते समय करना है। जब आप सोए तो आप उस दूध को गर्म करिए, आधा रहने पर उसको ठंडा करिए, थोड़ा गुनगुना हो तो अच्छी बात है, और उसको पीना है। आधे दूध को, आधा रह जाएगा गिलास। जब आप पकाएंगे उसको धीमी आंच पर, तेज आंच पर नहीं। अब जो छुहारे बचे उन छुहारों को चबा करके अच्छी तरह खाना है। जब आप इस क्रिया को कर लेंगे तो फिर आपको मुंह ढक करके पसीना लेना है, सो जाना है। तो आप, अगर आप इतना करते हैं तो आपकी खांसी, कफ कितना भी पुराना है, उसमें आपको पहले दिन से ही आराम लगना शुरू हो जाएगा। और अगर हाँ, आपको 2 दिन में या 3 दिन में आराम मिल जाता है तो इसको बंद नहीं करना, तो लगभग 8 दिन आपको इसको जरूर करिए। आसान उपाय है, कोई महंगा नहीं है, कोई दूर से आपको कुछ नहीं लाना है। खजूर आपके पास बाजार में मिल जाएंगे, दूध आपके घर में प्रतिदिन आता ही है। गर्म करना है, बस इतना सा काम है। तो आपकी जो सूखी खांसी है, पुरानी खांसी है, कफ है, वो उसमें आराम लगना पहले दिन से ही शुरू हो जाएगा। तो मेरे मित्रों, नए वर्ष के अवसर पर मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स भी करें। धन्यवाद, नमस्कार।